कि यही कसूर मैं बार बार करता रहा। धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि उससे जुड़े हुए जिन अभियुक्तों को एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं और समाजवादी पार्टी जो अपने कार्य के अनुरूप जिसका जो बदनाम हो चुकी है और पहले से कुख्यात है, इस पूरे मामले में भी उसकी संलिप्तता आएगी। यही कसूर मैं बार बार करता रहा। धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा।